नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं, घबराएं नहीं, जानिए मामूली जुकाम खांसी और कोरोना में अंतर। दोस्तों, दुनिया भर में कोरोना वायरस संक्रमण के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इस वायरस को लेकर लोगों में काफी खौफ नजर आ रहा है। दोस्तों, खौफ खाने की जरूरत नहीं है। आप अपने आप को हमेशा स्वच्छ रखें। ऐसा स्वच्छ रखने से आप इस संक्रमण से बच सकते हैं। ये संक्रमण आपको तभी हो सकता है जब आप बाहर विदेश से आए हुए लोगों के संपर्क में आए, या उनके साथ आपका किसी प्रकार से कोई रिश्ता हो, या आपने उनके साथ में किसी भी प्रकार से कुछ समय के दौरान में उनके साथ में अटैचमेंट बनाई हो। प्यारे दोस्तों, हर प्रकार की अफवाहों से आप दूर रहें, क्योंकि अफवाहों के कारण ज्यादा लोग बेचैन और परेशान हो रहे हैं। आज हम अपने वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं सर्दी, खांसी, बुखार में और कोरोना वायरस में क्या फर्क है। साधारण खांसी, बुखार, जुकाम होने पर भी आप इस तरीके से ना डरें। डॉक्टरों के मतानुसार मरीजों को बेहद सरल तरीके से कोरोना के लक्षण और बचने का तरीका मालूम होना चाहिए। साधारण खांसी, जुकाम, बुखार को कोरोना के लक्षण समझकर भयभीत होने से अच्छा है कि आप अपने आप को जागरूक बनाएं। अगर आपको सूखी खांसी होती है तो इसका कारण प्रदूषण भी हो सकता है। खांसी के साथ बलगम आती है तो यह एलर्जिक कफ भी हो सकता है। डॉक्टरों के मतानुसार अगर नाक बहती है, बलगम आता है और खांसी हो रही है तो फ्लू या स्वाइन फ्लू या साधारण वायरल भी हो सकता है। प्यारे दोस्तों, सूखी खांसी, तेज बुखार, सांस फूलना, जोड़ों में दर्द कोरोना संक्रमण के लक्षण हो सकते हैं, लेकिन यह भी आवश्यक नहीं है। यह भी तभी है जब आप बाहर विदेश से आए हुए लोगों के संपर्क में आते हैं। ज्यादा उम्र के लोग, मधुमेह, कैंसर या जिन लोगों के इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर है, ऐसे लोगों में कोरोना के संक्रमण का खतरा अधिक हो सकता है। लोगों में कोरोना के बाद सैनिटाइजर को लेकर भी एक हवा बना हुआ है। डॉक्टरों के मतानुसार अगर सैनिटाइजर नहीं है आपके पास तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप साधारण साबुन से भी हाथ धोकर संक्रमण से बचाव कर सकते हैं। लोग अपने हाथ को मुंह पर रखकर छींके या खांसे नहीं, बल्कि बाजू में रखकर मुंह को छींके या खांसे। यह कोरोना ही नहीं बल्कि हर बीमारी से शरीर को बचाता है। आप जब भी नाक, कान, आंख, मुंह पर हाथ लगाएं या फिर आप किसी भी प्रकार से कोई ऐसा कार्य करें तो आप हमेशा साबुन से अपने हाथ को स्वच्छ रखें और जितना हो सकता है स्वच्छता का ख्याल रखें और घबराएं नहीं। जितना आप घबराएंगे नहीं, स्वच्छता का साथ देंगे, स्वच्छता के साथ रहेंगे तो इससे आपको कोरोना वायरस के संक्रमण ग्रसित नहीं करेंगे और आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे। अरे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।